This is NH Green. We are going to learn a language through BSEB English 9th textbook. For the development of a language, we must learn the language in a natural way. I'll try my best to do the justice with the four skills of a language, which are listening, speaking, reading and writing respectively. I'll adopt not only one method, grammar and translation method, which invoke, but also different methods and approach like direct method, inductive and deductive method, structural approach and communicative approach. I'll also try to give some tips where I find it necessary. My aim to discuss the prose lesson is to enable us to understand the passage and the story and guess its meaning. My objective, our focus will be on skills and we will develop understand spoken English as well as written English, speak correct English as well as write correct English. We will learn English in an interactive way and try to enable us to understand the passage properly. This is about me. अगर आप मेरे बारे में जानना चाहते हैं तो यहां से आप देख सकते हैं. What to study and how to study. Here, we will learn this chapter in an interesting way. I wish you will listen to it attentively so that we understand the chapter properly. We needn't worry about revising it again and again if we focus over certain things which are requisite to learning. We'll study step by step. Author's brief, theme, introduction of the play, character, text, glossary and notes, word study. Let's summarize. Do it by yourself. मैंने कोशिश की है कि मैं इसे ज्यादा से ज्यादा इंटरेस्टिंग बनाऊं. Beside this, the most important thing we require is our interest. Nothing is difficult to learn. Proper direction, leave procrastination and see there is magic. Actually, that is not a magic, it's our effort. When we study any piece of work, we must focus on theme, which is very important part of any work. Then sentence structure, how it is organized, and word in context, how word is used. Then grammar. Grammar, how the words are used and parts of a speech, function of parts of a speech. We try to avoid in our mind in the way to understand English always to Hindi language. Dharam jo hai, 9th BSEB textbook English ka pehla chapter hai aur yeh jo hai Arjun Devcharan ke dwara likhi gayi hai. Sabse pehle hum पैनोरामा का जो है मीनिंग समझते हैं. पैनोरामा का जो मतलब होता है व्यू ऑफ अ वाइड एरिया ऑफ लैंड, अ डिस्क्रिप्शन स्टडी और सेट ऑफ पिक्चर्स दैट प्रेजेंट्स ऑल द डिफरेंट एस्पेक्ट और स्टेज ऑफ अ पर्टिकुलर सब्जेक्ट और इवेंट्स. अर्जुन देवचरण जो है वो टीचर हैं बाय प्रोफेशन और बेसिकली जो है वो पोएट हैं और फर्स्ट बुक ऑफ राजस्थानी जो प्लेज है वो पब्लिश्ड इन लेट 70s में हुई. उनके कुछ प्लेज जो हैं दो नाटक आजरा ग्वारी एंड सनकारियो, बोल मछली की पानी, धर्म युद्ध एंड मुक्ति गाथा है. अगर थीम की बात करें, इस प्ले का जो थीम है द राइट्स एंड द आइडेंटिटी ऑफ वुमन, औरत के अधिकार और उसकी पहचान के बारे में ये है. Introduction of the play, it contains three sentences. जो पहला जो sentence है, पहले sentence में धर्मयुद्ध is the story of Padma, story of Padma, a young girl educated to scripture like the Ramayana and Mahabharata, etc. पहले sentence में यह बताया गया है कि धर्मयुद्ध जो है Padma युवा लड़की और
युवा और वो शिक्षित कैसे होते हैं, उसकी जो शिक्षा जो उसने प्राप्त की है वो धार्मिक ग्रंथ जैसे रामायण और महाभारत से की है। दूसरा वाक्य जो है यह रिवील करता है कि वह महसूस करती है, she feels aggrieved and agitated, वो महसूस करती है। अगर हम aggrieved की बात करें तो aggrieved जो है वो एडजेक्टिव है और इसका मतलब होता है पीड़ित और असंतुष्ट भी कह सकते हैं, यानी फीलिंग दैट यू हैव बीन ट्रीटेड अनफेयरली। अगर एग्जाम्पल लें तो आई फील aggrieved एट द डिसीजन, और agitated जो है, agitated भी आपका एडजेक्टिव है और इसका मतलब होता है उत्तेजित और व्याकुल। और इसमें showing in your behavior that you are anxious, यानी चिंतित हैं, व्याकुल हैं और परेशान हैं। By the uncharitably orthodox attitude of the society towards women, जो समाज का कठोर रवैया या रूढ़िवादी धारणा जो औरत के प्रति है, यहाँ पे हम तो ये शब्द देख रहे हैं, इसका सिंगुलर जो होता है वो वुमन होता है, और प्लूरल की जब हम बात करें तो हम उसको प्रोनाउंस जो करते हैं वो वीमेन की तरह करते हैं। तीसरा जो सेंटेंस है, तीसरे सेंटेंस में वो बार बार अपने माता और पिता से, यानी बार बार वो अपने माता और पिता से प्रश्न करती है और शिक्षक से भी प्रश्न करती है कि औरतों का जो अधिकार औरतों की जो पहचान है, उनकी पहचान जो है, उनकी जो आइडेंटिटी है वो उनके विवाह से जुड़ी हुई है। इंट्रोडक्शन ऑफ द प्ले में जो पॉइंट्स सामने आते हैं वो ये हैं कि यह रमा की कहानी है जो एक युवा लड़की है, वो उसकी जो शिक्षा हुई है वो धार्मिक ग्रंथ रामायण और महाभारत हुई है, वो बार बार औरतों के अधिकार और पहचान लेकर क्वेश्चन करती है और वो कहते हैं क्या इनकी पहचान है वो शादी से या विवाह से ही मिलती है। अगर हम कैरेक्टर की बात करें तो इस पूरे प्ले में सिर्फ तीन कैरेक्टर हैं, मेन कैरेक्टर है, चीफ कैरेक्टर है, परमा है, उसकी माँ है और उसके पिताजी हैं। परमा जो है वो अक्सर क्वेश्चंस करती रहती है। अब हम इस प्ले के टेक्स्ट को पढ़ेंगे, सबसे पहले जान लेते हैं कहते किसको है। ये हिंदी में जो है हम नाटक को कहते हैं, इसमें कुछ कैरेक्टर्स होते हैं जो कैरेक्टर रोल प्ले करते हैं और वो डायलॉग जो है खुद से बोलते हैं, उनका डायलॉग जो होता है असाइंड होता है। शुरू होती है परमा से, परमा अपनी माँ से पूछती है औरतों की पहचान क्या है, उसकी माँ कहती है तुम ऐसा क्यों पूछती हो, माँ कहती है मैं दूसरों से अलग कैसे हूँ, उसकी माँ कहती है तुम हमारी बेटी हो, यानी तुम मेरी बेटी हो और हमारी इकलौती संतान हो और तुम अपने पिता की प्यारी हो। पद्मा कहती है पिता जो है पैसे ज्यादा ध्यान देते हैं मेरे अपेक्षा, यानी मुझसे ज्यादा पैसों का केयर करते हैं और प्यार दिखाने के लिए जो होती है वो हार्ट की जरूरत होती है, को देने के लिए डिस्टो मतलब देने, प्यार को देने के लिए हार्ट की जरूरत होती है। माँ कहती है वो जो सेव करते हैं, जो बचाते हैं उनके लिए बचाते हैं, वो सिर्फ हमारे लिए ही बचाते हैं, तुम्हें ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि हमारे हम लोग पास जो है वो दिल नहीं है। पद्मा कहती है बट आई डिडंट से इट टू यू, लेकिन ऐसा नहीं कहा। माँ कहती है आई एम नॉट वे डिफरेंट फ्रॉम हिम, आई एम इन नॉट वे, मैं किसी तरह उनसे अलग नहीं हूँ, मेरी पहचान जो है यह उनसे लिंक्ड है और ये जो बॉन्ड है, गठबंधन है, मैं इसकी देखभाल करती हूँ। अभी माँ के फादर जो है वो इंटर करते हैं, फादर पूछते हैं ये जो बात है बंधन के बारे में, ये बात हो रही है माँ की, माँ कहती है हियर इज योर फादर, तुम्हारे फादर हैं, आस्क हिम व्हाट एवर यू वांट टू नो, जो तुम जानना चाहती हो उनसे पूछो, मेरे बच्चे क्या है, उसके पिताजी कहते हैं। माँ कहती है यह
जानना चाहती है कि औरतों की जो पहचान है वो क्या है। फादर कहते हैं, जान जाओगी प्यारी जब तुम्हारी शादी होगी, तुम्हारी विवाह होगा। पद्मा कहती है, क्या विवाह जो है, क्या शादी औरतों की पहचान में जो है वो मदद करता है, वो सहायता करता है। माँ कहती है कि व्हाट इज अ वुमन, एक औरत क्या है अपने पति के बिना। पद्मा कहती है, व्हाट इफ, क्या होगा वन डज नॉट गेट मैरिड, अगर कोई विवाह नहीं करता है तो क्या होगा। Why do you ask such senseless question? कि माँ कहती है, तुम इस तरह की जो senseless question है वो क्यों पूछती हो। माँ कहती है कि what about woman whose husband is dead, उस औरत के बारे में क्या जिसका पति जो है वो मर चुका है। माँ कहती है उसके लिए जीवन जो है वो नर्क की तरह है। पद्मा कहती है, यह तो injustice हुआ, ये न्याय नहीं है, ये तो अन्याय है। माँ कहती है, यू नीड नॉट टॉक ऑफ जस्टिस एंड इनजस्टिस, तुम्हें यहाँ जस्टिस और इनजस्टिस के बारे में बात करने की जरूरत नहीं है। माँ कहती है, क्यों। माँ कहती है, यहाँ जो है औरतों को यह अधिकार नहीं दिया जाता कि वो क्वेश्चन पूछे, वो सवाल पूछे। माँ कहती है, देन व्हाट राइट डू दे हैव, देन उनके पास कौन सा जो होता है अधिकार होता है। उसके पिताजी कहते हैं, राइट्स जो है, अधिकार जो है बिल्कुल इक्वल है। पद्मा कहती है, जब इक्वल हैं तो एक घर सौदा करने का स्थान के रूप में क्यों जाना जाता है, किसी को ऐसी जगह पे नहीं रहना चाहिए। उसके फादर कहते हैं, यू विल गेट द सेम रिप्लाइज टू दिस क्वेश्चन वेयर एवर यू गो। उसके पिताजी कहते हैं कि तुम सेम जवाब पाओगी जहां भी तुम जाओगी, यानी जहां तुम्हारी शादी होगी। माँ कहती है, बट द आइडेंटिटी ऑफ अ वुमन इज द आइडेंटिटी ऑफ द ह्यूमन रेस, जो औरत की पहचान है वो पूरे इंसान के नस्ल की जो है वो पहचान है। एक सोसाइटी, एक समाज बिना औरत के, और यहाँ जाती है अपने बात को कंप्लीट नहीं करती है। फादर, व्हाट्स दैट्स व्हाई दे से द मैरिज लेंड्स दिस आइडेंटिटी, इसलिए तो ऐसा कहा जाता है कि शादी जो है वो पहचान लाती है। पद्मा कहती है, सो इफ अ गर्ल डज नॉट गेट मैरिड, अगर एक लड़की की शादी नहीं होती है, शी हैज नो आइडेंटिटी, उसके पास कोई आइडेंटिटी नहीं है, व्हाई इज इट दैट, ऐसा क्यों है कि एक जो है अविवाहित पुरुष आदर पाता है और वह संत कहलाता है, जबकि औरत जो अविवाहित होती है उसे हम मोरल यानी चरित्रहीन और वांटन यानी चरित्रहीन कहते हैं। हम यहाँ पे ग्लोसरी एंड नोट्स जो है वो देखेंगे, और ग्लोसरी और नोट्स जो है हम अगर कॉन्टेक्स्ट से इसको समझते हैं तो ये बहुत आसानी से याद होता है और ज्यादा समय तक भी हमें याद रहता है। सबसे पहले आइडेंटिटी मतलब होता है पहचान, किसी की भी इंडिविजुअलिटी, हर एक इंडिविजुअल है। और इस बुक में जो ये इस्तेमाल हुआ है वो पद्मा कहती है, मदर व्हाट इज द आइडेंटिटी ऑफ वुमन, एक जो है महिला की पहचान क्या है, आइडेंटिटी ऑफ अ वुमन। दूसरे सेंटेंस में इसको हम इस्तेमाल करते हैं, डोंट यूज फॉल्स आइडेंटिटी टू ऑपरेट अ फेसबुक अकाउंट। बिस्टो का मतलब होता है अर्पण करना, यानी कन्फर्म, गिव समथिंग टू समबडी स्पेशली टू शो हाउ मच दे आर रिस्पेक्टेड। बुक में जो इस्तेमाल हुआ है, फादर केयर मोर फॉर मनी देन फॉर मी, इट टेक्स अ हार्ट टू बिस्टो लव, यानी प्रेम देने के लिए जो है हार्ट की जरूरत होती है, यानी हार्ट लेता है, हृदय लेता है। द टाइटल वॉज बिस्टोड ऑन हिम बाय द Cherish मतलब है to hold as a dear, यानी सावधानी से पालन करना। और इस बुक में जो इसका इस्तेमाल हुआ, I cherish the bond, और मैं जो है बंधन की देखभाल करती हूँ। संस मतलब बिना है, और इसका इस्तेमाल हुआ है a society sans woman, एक समाज औरत के बिना। Venerated
वेनरेटेड जो होता है इसका मतलब होता है ट्रीट विथ रेस्पेक्ट, रेस्पेक्ट देना, आदर करना। इमोरल, कोई मोरल नहीं होना, कोई नैतिक नहीं होना, अनैतिक। और अगर हम बात करें वॉन्टन, तो वॉन्टन का मतलब होता है चरित्रहीन। इनका जो इस्तेमाल हुआ है, वाई इज दैट एन अनमैरिड मैन इज वेनरेटेड, यानी आदर पाता है, एक अविवाहित जो युवक है वो आदर पाता है, एंड कॉल्ड अ सेंट, और संत कहलाता है, जो कि एक अविवाहित स्त्री जो होती है कॉल्ड इमोरल, यानी अनैतिक चरित्रहीन समझी जाती है। स्पेलिंग, यहाँ पे जो है हम स्पेलिंग देखेंगे। अगर हम किसी भी टेक्स्ट को पढ़ते हुए अगर ध्यान देंगे तो हमें स्पेलिंग पर भी हमारा ध्यान अगर रहेगा तो स्पेलिंग की मिस्टेक नहीं होगी। जैसे आइडेंटिटी, आइडेंटिटी की अगर स्पेलिंग देखें तो यहाँ पे आई की जगह वाई होना चाहिए था। सेम एज डिफरेंट, यहाँ पे डी आई डबल एफ होना चाहिए और यहाँ पे डबल आर नहीं होना चाहिए, डिफरेंट हुआ। डॉटर की स्पेलिंग में यहाँ पे वो नहीं होना चाहिए था, बिट्टो में ई लगा हुआ है, सेंसलेस में यहाँ पे ई नहीं है, ई लगा हुआ होना चाहिए। इनजस्टिव है, इनजस्टिस होना चाहिए। बार्गेन के स्पेलिंग में यहाँ पे ए आई होना चाहिए, सोसाइटी में छूटा हुआ है। और अगर मैरिज की बात करें तो यहाँ पे ये, अब हम इसे समराइज करते हैं। ऑथर जो है वो अर्जुन देवचरण बेसिकली एक पोएट है, लेकिन प्रोफेशन से वो एक टीचर है। थीम की बात की जाए तो इस प्ले का जो थीम है वो द राइट्स एंड द आइडेंटिटी ऑफ अ वुमन है। इंट्रोडक्शन ऑफ प्ले जो है इसमें जो है एक पद्मा, एक लड़की, युवा लड़की है जो जिसकी शिक्षा जो है वो धार्मिक ग्रंथ रामायण और महाभारत से हुई है, उसकी ये कहानी है। और वो महसूस करती है अग्रीव्ड और एजिटेटेड, समाज के कठोर रूढ़िवादी धारणा से जो औरत के प्रति है। वह बार बार अपने माता पिता और शिक्षक से प्रश्न करती है कि औरतों के अधिकार और पहचान के बारे में, और पूछती है क्या उनकी पहचान विवाह से जुड़ी हुई है। कैरेक्टर, इसमें कैरेक्टर है पद्मा, उसकी माँ और उसके पिताजी। ग्रोसरी और नोट्स में हमने कुछ वर्ड्स सीखा और वर्ड स्टडी में हमने स्पेलिंग के बारे में सीखा। अब ये जो है ये हमें, ये आप जो है अपने खुद करना है, किसने कहा, व्हाट इज द आइडेंटिटी ऑफ वुमन, ये डायलॉग किसके द्वारा कहा गया है, यू विल नो इट व्हेन यू आर मैरिड, ये डायलॉग किसके द्वारा कहा गया है, डज मैरिज लेंड आइडेंटिटी टू अ वुमन, ये डायलॉग किसने कहा, और लाइफ इज हियर फॉर हर हर, ये किसके द्वारा कहा गया है। अगर आप और वीडियो देखना चाहते हैं इन टॉपिक से रिलेटेड देख सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।